इलाहाबाद हाईकोर्ट जूनियर असिस्टेंट एक ऐसा एग्ज़ाम जिसमें 8,137 बच्चे सिलेक्ट किए गए हैं अगली स्टेज के लिए, मतलब टाइपिंग के लिए। इसमें जो पहले नंबर वाला बच्चा है जिसके टॉप के नंबर हैं 95, 96, 97 जितने भी नंबर हों, वो उसका सिलेक्शन नहीं भी हो सकता है। और जो बच्चा 8,137वें नंबर पे है, मतलब जो लास्ट के पायदान पर है, उसका सिलेक्शन हो भी सकता है। समझे आप? इसमें इस एग्ज़ाम की कुछ एक खासियत या कुछ स्पेशलिटी ही ऐसी है कि 8,000 के 8,000 बच्चों में से 7,000 बच्चे तो बाहर हो ही जाएंगे, ये तो आपको पता ही होगा। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो बच्चे बॉर्डर पे हैं वो बाहर ही हो जाएंगे हमेशा के लिए, या जिन बच्चों के नंबर टॉप पे हैं 95, 96, 98 या 100 आउट ऑफ 100 नंबर हैं, उनका सिलेक्शन ही होगा। होता क्या है, जैसे बहुत से एग्ज़ाम आपने देखा होगा, यूपी पुलिस का है या यूपीएसआई का है या बहुत से ऐसे एग्ज़ाम है, वहाँ पर अगर आप देखते होंगे कि जब भी नेक्स्ट स्टेज के लिए बुलाया जाता है तो हमारे पास में पहले से ये कंफर्म होता है कि ठीक है, जिसके नंबर ज़्यादा होंगे तो वो सिलेक्ट हो जाएंगे, लेकिन जिनके नंबर नहीं है वो शायद सेकंड स्टेज में जाकर जाएंगे, वहाँ से बाहर हो जाएंगे। लेकिन हमारा इलाहाबाद हाईकोर्ट का एक ऐसा एग्ज़ाम है जहाँ पर जो बॉर्डर वाले बच्चे हैं ये भी अपने सिलेक्शन की 100% पॉसिबिलिटी लेकर चलें कि उनका सिलेक्शन हो सकता है। वो बिल्कुल ये डिमोटिवेट ना हो कि उनका सिलेक्शन नहीं होगा। और ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसके पीछे के मैं थोड़े आपको रीज़न बताऊँगा अभी। तो वो रीज़न सुन लो क्या है। सबसे पहले आप चलो गूगल पे जाएं। गूगल पे आप अगर देखेंगे, अगर आप टाइप करें इनिशियल पोजीशंस ऑफ रनर कर लेते हैं, स्प्रिंटर कर लेते हैं, रनर कर लेते हैं। अच्छा चलो, रनर्स इन 400 मीटर ट्रैक। चलो ये आ गया। अब अगर हम यहाँ पर इसको सर्च करें तो आप ये पाएंगे, देखो ये वाली इमेज है, इस तरह से ये, इसको थोड़ा अगर जूम इन करेंगे तो ये आ जाएगी इमेज। अब यहाँ पर आप ये चीज़ देखो कि ये जो मान लेते हैं ये रेस चल रही है, ये ट्रैक आपने देखा होगा, इसमें सबसे आगे बच्चा ये बैठा है, बंदा ये है, और सबसे पीछे वाला बंदा ये है। अब देखने से, साइकोलॉजिकल देखने से हमको ये लगेगा कि शायद ये वाला आगे है तो यही सिलेक्ट होगा, यही आगे जाएगा, यही जीतेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, ये भी बराबरी पर ही खड़ा हुआ है। या अगर हम इसको इलाहाबाद हाईकोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये पहले नंबर वाला बच्चा है और ये 8,137वें नंबर का बच्चा है। ओके, तो ये हार भी सकता है और ये जीत भी सकता है। दोनों की जीतने के चांसेस बराबर है, दोनों के बाहर होने के चांसेस भी बराबर है। ऐसा नहीं है कि यही जीतेगा या ये हारेगा ही हारेगा, दोनों बराबर ही हैं। वही अपना इलाहाबाद हाईकोर्ट में भी है। अब जैसे बच्चे लगातार मुझसे पूछ रहे हैं कि भैया हमारे नंबर तो बॉर्डर लाइन पे हैं, बॉर्डर लाइन के नंबर हैं, तो कैसे मेरा निकलेगा, शायद मैं बाहर हो जाऊँ, शायद मैं बाहर हो जाऊँ। तो देखो बात क्या है कि इस बार इलाहाबाद हाईकोर्ट ने टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए बहुत ही कम समय दिया है बच्चों को। जैसे मान लो कोई बच्चा था जिसके 95 नंबर थे रिटन में। ओके, अब उसने क्या क्या टाइपिंग हुई, अब उसने मान ले इंग्लिश की टाइपिंग में 22 नंबर लेकर आया वो, ठीक है, इंग्लिश की टाइपिंग में 22 नंबर लेकर आया, और एट एनी हाउ कुछ हुआ कि वो हिंदी की टाइपिंग में केवल 10 नंबर लेकर आ पाया। तो 95, 22 और 10 को अगर हम ऐड करेंगे तो लगभग ये 127 नंबर तक उसके आ जाएंगे। अच्छी बात है। लेकिन वहीं पर कोई अगर एक लड़का ऐसा है जिसके 10 नंबर रिटन में कम है, ओके, अब जो बच्चा है जिसके 85 नंबर हैं, 10 नंबर का मतलब 85, अब वो तो यही सोचेगा कि भाई यार उसके 95 नंबर है, उसका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। अब मेरे 10 नंबर कम हैं, मेरा सिलेक्शन शायद ना हो। तो अब सोचो यहाँ पर एक दूसरी प्रोबेबिलिटी क्या होती है कि मान लो उसके 85 नंबर रिटन में थे, वो इंग्लिश में 22 नंबर ले आया, हिंदी में भी 22 नंबर ले आया, दोनों में 22 नंबर ले आया, मतलब 44 नंबर ये हो गए और 85 नंबर ये। तो देखा जाए तो उसके नंबर बन रहे 129, यानी 95 वाले नंबर से 2 नंबर ज़्यादा, 129 बन जाएंगे उसके। ओके, तो वो 10 नंबर ज़्यादा लिए बैठा था, लेकिन क्योंकि उसके टाइपिंग में नंबर कम आ गए थे इसलिए वो उससे पीछे रह गया। ठीक, एक एग्जांपल हम सोच सकते हैं ये कि जैसे मान लो किसी के 95 नंबर थे और हिंदी में उसने 12 नंबर टाइपिंग कर पाई, इंग्लिश 20 नंबर टाइपिंग कर पाई, 127 नंबर उसके आ गए।
अब कोई लड़का ऐसा आया जिसके 80 नंबर थे, 15 नंबर कम, मतलब समझ लो 15 नंबर कम है उसके, ठीक है, तो 80 नंबर हैं उसके। अब उसने कुछ इतनी अच्छी टाइपिंग थी कि हिंदी में 25 ले आया, इंग्लिश में 25 नंबर ले आया, दोनों मिला कितने नंबर हो गए 130। मतलब क्या है कि उससे 3 नंबर ज़्यादा, यहाँ 15 नंबर कम थे। ओके, रिटेन में 15 नंबर कम थे, लेकिन जो टाइपिंग थी, टाइपिंग में उसके नंबर 95 वाले से ज़्यादा अच्छे नंबर थे टाइपिंग में, तो 3 नंबर ज़्यादा ले आया वो। मतलब उसके 127 नंबर बन रहे थे और उसके 130 नंबर बन गए। तो ये एग्जाम्पल मैंने इसीलिए आप लोगों को दिया है कि आप लोग जो बॉर्डर वाले बच्चे हैं बार बार मुझसे लाइव पूछते हैं कि भैया मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, मैं टाइपिंग देने जाऊं या नहीं जाऊं। तो ये सिर्फ एग्जांपल आपके लिए इसलिए ही दिया है मैंने कि आप लोग अपना सिर्फ बेस्ट दीजिए। आपका काम है अपना बेस्ट देना, बाकी जो होगा वो आपके हाथों में नहीं है। जैसे पुराना रिजल्ट आप हम देखेंगे, ये वाला आप इसमें देखिए, हम अगर पुराना रिजल्ट देखें, कोई सा पेज ले लेते हैं, चलो ये ले लेते हैं, 18 की वैकेंसीज है। देखो इनके 24 नंबर यहाँ पर हैं, 19 नंबर रह गए, हिंदी में 19 नंबर, ठीक। इसके बच्चे के नंबर कितने थे, 73 नंबर यहाँ पर हैं, 24 और 23 नंबर आ गए, ठीक। इनके 4 और 2 नंबर छोड़ो इनको। अब देखो यहाँ पर देखो, ये इंग्लिश में 24 नंबर है और हिंदी में सिर्फ 15 नंबर आ पाए। अब अगर यहीं पर इनके 15 की जगह पर मान लेते हैं 20 हो गए होते या 21 हो गए होते, तो नंबर दोनों में अच्छे आ गए होते, शायद सिलेक्शन इनका हो भी जाता। भाई यहाँ पर देखते हैं, कोई देखो यहाँ 22 नंबर हैं, यहाँ 12 नंबर रह गए। 23 नंबर देखो, इंग्लिश में 23 नंबर हैं, यहाँ पर हिंदी में केवल 14 नंबर रह गए। ओके, यहाँ पर 23 नंबर, 19 नंबर। अब जैसे फिर से देख लेते, अब ये देखिए इनका 83 नंबर रिटन में थे, कितने अच्छे नंबर आए, 23 नंबर इनके थे इंग्लिश में, लेकिन हिंदी में केवल 7 नंबर रह गए और ये डिस्क्वालीफाई हो गए, बाहर हो गए, समझे। तो इनका मतलब हमला ये है, कहने का है। अब यहाँ पर भी देख लो, 80 नंबर थे, 24 नंबर इंग्लिश में, हिंदी में ओनली 7 नंबर, बाहर हो गए। 24 नंबर इंग्लिश में, 9 नंबर हिंदी में, बाहर। देखिए कितने एग्जाम्पल आप यहाँ पर उठा के देख सकते हैं, कितने ज़्यादा ही एग्जाम्पल आप देख लो यहाँ पर। 24, 16, 24, 22, ये तो नंबर खैर अच्छे हैं इनके टाइपिंग में। और देख लेते हैं, ये देखो 24 नंबर, 22 नंबर, 81 नंबर, कितने अच्छे नंबर हैं, बच्चा सेलेक्ट हो गया ये। और देख लो, ये मैं सिर्फ आपको इसलिए दिखा रहा हूँ यहाँ पर कि ऐसा कुछ नहीं है, जैसे मान लो 21 नंबर हैं, 14 नंबर है, यहाँ पर भी 21 नंबर आ गए होते तो इनका सिलेक्शन हो गया होता। अब ये बच्चा देखो सिलेक्ट हो गया होगा, 84, 24, 23, 131 नंबर, कितने अच्छे नंबर हैं इसके, 20, 21, 24, 24, 78, ये देखो। तो ये बच्चे बहुत ही ऐसे कम मिलेंगे जिनके दोनों में अच्छे नंबर हैं रिटन टाइपिंग में। लेकिन अब देखो यहाँ पर 23 नंबर इंग्लिश में, हिंदी में केवल 2 नंबर रह गए। और देख लो, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए है कि आप, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर आपके नंबर कम है तो आप बाहर हो जाएंगे ना। और देखते हैं हम लोग नीचे कहीं पर देख लेते हैं। हाँ ये देखो, ये 81 नंबर यहाँ पे है, 24 नंबर, 9 नंबर बाहर हो गए। ये 92 नंबर देखो, 18 नंबर, 21 नंबर रिटर्न नंबर अच्छे थे, इनका सिलेक्शन हो गया होगा। क्या बात है, समझे। ये देखो 24, 22, कितने अच्छे नंबर आ गए इनके, 24, 23, 76 नंबर ये कम रह गए यहाँ पे इनके रिटर्न में। खैर कोई बात नहीं। तो ये मैं इसलिए से बता रहा हूँ आपको, फिर से सुन लो कि मैंने क्या बोला, कि ये ज़रूरी नहीं है कि जिनके नंबर आपने यहाँ पर लिस्ट आप देख लो, लिस्ट में जो टॉप के नंबर हैं बच्चों के, लिस्ट में जिनके नंबर बहुत टॉप हैं, 86 हैं, 87 हैं, 88 हैं, तो उनके टाइपिंग में नंबर इतने अच्छे नहीं आए हैं। अब बहुत से लड़के ऐसे हैं, देखो जैसे ये एग्जांपल आप ले लो, यहाँ पर 78 नंबर हैं इनके, 24 कितने अच्छे टाइपिंग नंबर ले आइए, समझे।
अब वहीं पर अभी देखो, इससे ऊपर हम लोगों ने देखा था कि एक बच्चे के 84 नंबर थे, लेकिन उसके हिंदी में केवल 4 नंबर ही थे और इंग्लिश में 23 नंबर थे, बाहर हो गया। ओके, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर आप बॉर्डर पे हैं तो आप बाहर ही हो जाएंगे। आप अपना बेस्ट देकर आइए, मेरा विश्वास है आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। ये अब देखो यहाँ पर 88 नंबर हैं इनके, यहाँ पर देख लीजिए 88 नंबर हैं, केवल 7 नंबर, केवल 13 नंबर, और ये बाहर हो गए। तो ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि जिनके 95 नंबर, 96 नंबर, 100 नंबर आ रहे हैं उनकी टाइपिंग अच्छी होगी। तो अगर हम इसको देखें, अब यहाँ पर देखोगे 165 पेजेस हैं हमारे पास में ओल्ड रिजल्ट के। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि देखो, मेरा मानना ये है कि अगर 8,137 बच्चों क्वालिफाई हुए हैं तो उसमें से जो कंपटीशन होगा वो हार्डली 3,000 बच्चों के बीच में ही होगा। बाकी 5,000 बच्चे ऐसे हैं जिसको, किसी को अगर हिंदी की टाइपिंग आती होगी तो इंग्लिश की नहीं आती होगी, अगर इंग्लिश की आती होगी हिंदी की नहीं आती होगी। कभी कभी तो केसेस में क्या होगा कि दोनों ही टाइपिंग उनको नहीं आती होंगी। अब यहाँ पर अगर आप इस पेजेस को देखेंगे इनके यहाँ पर, तो आप ये पाएंगे कि मुश्किल से मुश्किल अगर एक पेज देखेंगे तो 2-4 मैक्सिमम 4-5 ही लोग होंगे जिनको दोनों में 22-22, 23 नंबर लेकर आए हैं। बाकी लगभग आपको हर जगह पर ऐसे दिखाई देंगे कि कहीं पर किसी में हिंदी में 8 ही नंबर आ गए, इंग्लिश में 2 नंबर, और किसी के 17 नंबर, जैसे मान ली इंग्लिश में ये है तो 9 नंबर हिंदी में ही रह गए। कहीं 15, 11, 10, 6, आप देखो यहाँ पर 17 हैं, 22 हैं, 17 हैं, 13 हैं, 15 हैं और 1 नंबर, 14 हैं, 9 हैं, 13 हैं, 10 हैं। तो ऐसा नहीं है कि अगर जिसके 95 नंबर हैं तो वो सिलेक्ट हो ही जाएगा, बाहर हो सकता है वो। जो मेरे आपको सिर्फ ये नंबर देख रहे हैं कि 8,137 बच्चों को क्वालिफाई किया गया है केवल 1,200 की वैकेंसी के लिए, लेकिन आप लोग ये नहीं देख रहे हैं कि इनमें से जो कंपटीशन है वो अभी से 5,000 लोग बाहर हो गए हैं। जो मेन कंपटीशन है वो शायद 3,000, हार्डली 3,000 बच्चे हों, उन्हीं में कंपटीशन हो। अब उनमें हर तरह के बच्चे होंगे, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनको टाइपिंग अच्छी आती होगी, कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनको टाइपिंग इंग्लिश की अच्छी होगी लेकिन हिंदी ख़राब होगी, शायद कुछ बच्चे ऐसे भी हों जो वहाँ जाके थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो जाए, पैनिक हो जाए, थोड़ा उनकी टाइपिंग गड़बड़ हो जाए, इस तरह के बच्चे मिलेंगे वहाँ पर। तो आप ये सोचो कि हमें 8,000 लोगों में से जगह नहीं बनानी है। जो बॉर्डर वाले बच्चे उनके लिए बोल रहा हूँ कि हमें जगह बनानी है जो 3,000 बच्चे टाइपिंग देंगे आके, उनके लिए, उनमें से हमें फ़ाइट करनी है। अगर आप ये सोच के टाइपिंग करेंगे तो आपका डेफिनेटली निकल जाएगा। अब इस बार तो उन्होंने एक कंडीशन ये लगा दी है कि आपको जो पैसेज दिया गया है उस पैसेज को कम्प्लीटली टाइप भी करना है। जैसे हिंदी में 250 वर्ड का अगर दिया है तो आपको 250 वर्ड यहाँ पर टाइप करने ही पड़ेंगे, समझे। जैसे ये वाला हमारा यहाँ से ये रेपो टाइपिंग गुरु है, 250 वर्ड यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं अपने, और यहाँ पर 10 मिनट का टाइम लगाइए। कोशिश ये करिएगा, और कोशिश क्या आपको करना ही पड़ेगा ये, कि जो भी आपको मैटर है ये आपको लगभग 8.5 से 9 मिनट के अंदर में ये आपको पूरा कम्प्लीटली टाइप कर देना, पूरा कम्प्लीटली टाइप करना पड़ेगा, तभी आप क्वालिफाई हो पाएंगे। नहीं तो नेट स्पीड में आप बाहर हो सकते हैं। गलतियाँ करो, कुछ भी करो, गलतियाँ कर दो। हिंदी टाइपिंग में आपको करना सिर्फ इतना रहता है इसमें कि जो भी वर्ड आपको दिया गया है, आप यहाँ पर वर्ड को देखो। यहाँ पर हमें वर्ड माला, जैसे मैंने इंग्लिश में बताया था कि अल्फ़ाबेट को देखना है, यहाँ पर अल्फ़ाबेट को नहीं है, पूरा वर्ड को ही देखना पड़ेगा एक बार में, तभी आप कर पाएंगे। और ज़्यादा हार्ड नहीं आता है। हाँ, तो जैसे हिंदी की टाइपिंग में दे रहा हूँ आपको दिखा करके, तो यहाँ पर आपको जैसे स्पीड अगर हिंदी में नहीं आ पा रही है तो इसी पैराग्राफ को, जैसे ये पैराग्राफ है, इसी पैराग्राफ को कम से कम आप 5 से 7 बार टाइप करिएगा। और कोशिश ये करिएगा कि सबसे पहले आप अपनी ग्रॉस स्पीड को 25 से ऊपर ले जाइए, मतलब एटलीस्ट 28 या 30 तक तो आने लगे। जब 30 तक आपकी ग्रॉस स्पीड आ जाए, मैंने क्या बोला, ग्रॉस स्पीड का मतलब उसमें सही और गलत, उसमें ये भी काउंट हो जाएंगे, ये भी काउंट हो जाएंगे। जबकि नेट स्पीड में क्या होता है कि वो लोग गलतियों को काट कर जो एवरेज आपका निकलेगी स्पीड वो मानी जाएगी। तो यहाँ पर जब आप टाइपिंग कर रहे हैं तो कोशिश ये करिएगा कि पहले ग्रॉस स्पीड को निकाल लो,
क्रॉस स्पीड कैसे भी करके जब 30 तक आ जाए तब उसके बाद में आप बैक स्पेस का यूज़ करना स्टार्ट कर दो और उसके साथ साथ में आप अपनी टाइपिंग करते रहो। ओके, तो जैसे ये है। अब यहाँ पर जैसे अगर हम नीचे जाएंगे इस जगह पे ऐसे करके जाओ तो यहाँ तक आपका लगभग 250 वर्ड मिलेंगे और इनको आप बार बार टाइप करते रहिए। तो ये रेपो टाइपिंग गुरु है, यहाँ पर टाइपिंग प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। इनका 10% का डिस्काउंट भी चल रहा है, रेपो 10 करके अगर आप इन्हें कूपन कोड लगा देंगे तो यहाँ पर आपका 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अच्छा, और आप क्या कर सकते हैं हिंदी में? देखो, हिंदी में बहुत से बच्चे पैनिक हो रहे हैं। वो पैनिक इसलिए हो रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि शायद वो ना निकाल पाएँ, लेकिन ऐसा नहीं है। ये तो मैंने गलत कर दिया। देखो, हिंदी मेरा मानना है कि ज़्यादा सिंपल है इन कंपेरिजन टू इंग्लिश। ये मैं भी कह रहा हूँ। बस आपको कोशिश ये करनी है कि जो भी आपको दिया गया है बस आप सिर्फ और सिर्फ उनके शब्दों को देखो। शब्दों को देखने के साथ साथ में टाइप करते रहिए। कि जैसे मैं टाइपिंग कर रहा हूँ आपको दे रहा, अगर जैसे ये वाला जो पैसेज है लगभग आप 5-7 बार टाइप कर देंगे तो आपकी स्पीड मेंटेन होने लगेगी इसी में। और हिंदी की टाइपिंग में अगर आप फिर भी नहीं निकल पा रही है तो आप पैसेज ले लो और पैसेजेस को जो सिंपल पैसेज हैं उनको टाइप करो। ज़्यादा हार्ड और टफ देने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मान लीजिए थोड़ा सा आपका एडवांस लेवल का आ जाएगा, बड़े बड़े वर्ड हैं, निर्वासित हो गया, अधिकारी, अंतर्राष्ट्रीय, आपराधिक, तुर्किस्तान, गवर्नमेंट, तो इस तरह के ज़्यादा वर्ड नहीं आएंगे। यहाँ पर खैर दे दिया है, लेकिन इतने ज़्यादा भी वर्ड नहीं आते हैं। बड़े बड़े मीडियम साइज के आते हैं जो सारे बच्चे क्वालिफाई कर लेते हैं। ठीक है, तो इसीलिए मैं कह रहा था कि ये वीडियो बॉर्डर लाइन वाले बच्चों के लिए है जो बार बार ये कह रहे हैं कि भैया मेरा नहीं हो पाएगा। तो आपका काम सिर्फ इतना है कि आप अभी सिर्फ अपनी टाइपिंग करते रहिए। जहाँ टाइपिंग कर रहे हैं, जिस टाइपिंग कर रहे हैं वो आप करते रहो। बाकी कुछ भी मत सोचो कि हमारा निकलेगा या नहीं निकलेगा। वो मैंने आपसे फिर वो बोल रहा है कि अगर जिसके बच्चे के 100 में 100 नंबर हैं वो बाहर भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि बाहर नहीं होगा। अगर 100 आउट ऑफ 100 नंबर है वो बाहर हो सकता है। और यदि आप बिल्कुल बॉर्डर पे हैं, जैसे जो मेरिट अगर मान लेते हैं कि जनरल की 86 पे गई है, आपके क्या 86 नंबर भी हैं तो आपका सिलेक्शन हो भी सकता है। ऐसा नहीं कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा। बस ज़रूरत है एक अच्छी स्पीड निकालने की और एक्यूरेसी निकालने की। ये मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि आपका नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैंने फिर बोला कि यूपी पुलिस का होता, यूपी एसआई का होता तो मैं बोल देता, या एसएससी जीडी का ही होता तो मैं बोल देता कि ठीक है भाई, जिनके नंबर इतने हैं, इतने नंबर हैं, इनसे ऊपर हैं। जैसे मान लीजिए कह सकते हैं कि यूपी एसआई में बोल दिया कि जिसके जनरल में 220 या 222 से ऊपर हैं, 225 ऊपर हैं, वो सिलेक्टेड हो जाएंगे। लेकिन जो 200 के आसपास में हैं वो अपना चांसेस छोड़ दें, उनका नहीं होगा। लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट की अब यहाँ से, जैसे मैंने पहले रिटन के लिए तो मैंने आपसे बोल दिया था, रिटन के लिए मैंने आप लोगों से ये बोला था पहले से ही कि जिनके 85 नंबर से नीचे हैं जनरल में वो टाइपिंग मत करें, उनका सिलेक्शन नहीं होगा अगली स्टेज के लिए। लेकिन अब मैं फिर अपने वर्ड को दोहरा रहा हूँ कि रिटन टाइपिंग में मेरी कोई गारंटी नहीं है कि जो मैं बोलूँगा वो सही जाएगा। टाइपिंग में मैं फिर बोल रहा हूँ कि टाइपिंग में जिनके नंबर ज़्यादा हैं वो बाहर भी हो सकते हैं, जिनके नंबर बॉर्डर पे हैं वो सिलेक्ट भी हो सकते हैं। ऐसा नहीं वो सिलेक्ट नहीं होंगे। आप बस अपना बेस्ट देकर जाइए। अगर 24 नंबर भी ले आएँ तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब उसमें बात दूसरी ये भी आती है कि भाई ठीक है, वैकेंसी तो 11-1200 ही है, लेकिन 7000 बच्चों को तो बाहर निकालना ही पड़ेगा उनको। लेकिन ऐसी ज़रूरी ये भी नहीं है कि 7000 बच्चों में से आपका नंबर आएगा ही आएगा। ओके, और 7000 में से बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनको टाइपिंग हिंदी बिल्कुल नहीं आती होगी। अगर आप 24 नंबर ले आते हैं तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक छोटा सा वीडियो है। बाकी हम आपके साथ लगातार जुड़े हुए हैं और आपको टाइपिंग प्रैक्टिस करनी है तो ये रेपो टाइपिंग गुरु करके सॉफ्टवेयर आता है, इस पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी। बड़ा ही रिलेवेंट इनका मुझे ये मिला है, इनका सॉफ्टवेयर भी। और मैंने चेक किया, इनसे रीच आउट किया, इनसे बात करी, क्योंकि लगातार मैं अलग अलग कंपनी से बात करता रहता हूँ। जिनके रिलेवेंट लगते हैं तो मैं आपको सजेशन उनके दे देता हूँ।
और फिलहाल अभी इनका ऑफ़र भी चल रहा है, रेपो 10 करके अगर लगा देंगे इनका ऑफ़र तो आपको अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ठीक है, कल फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।